اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. برادران گرامی قدر، آج 2020 کا رمضان ہے اور آج اس کی پہلی تاریخ ہے 1441 کی، اور حالات دنیا کے آپ کے سامنے ہیں کہ ہم سب اس عالمی وبائی مرض کی وجہ سے ایک طرح سے قید میں ہیں، مسجدیں بند ہیں. اس سے پہلے رمضان المبارک میں آپ حضرات درس سنتے تھے، مسجد میں ایک بڑا مجمع سامنے ہوتا تھا، تو پھر قرآن پاک کا ترجمہ، اس کے مضامین ان کی برکت سے کھلتے تھے. آج بند کمرے میں بیٹھے ہیں اور سامنے دیواریں ہیں. آپ دعا کیجئے اللہ تعالیٰ کچھ کہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کے لیے قرآن پاک سمجھنا آسان فرمائے. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دعا منقول ہے، الفاظ مختلف ہیں. آپ نے خود اللہ سے قرآن پاک کو مانگا، اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن عمتک ناسیتی بیدک ماضن فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألک باسمک الذی سمیت به نفسک او انزلته فی کتابک او علمته احدا من خلقك او استاثرت بي عندك في علم الغيب. اے خدا، میں تیرا بندہ ہوں، ایک بندے کا بیٹا ہوں، ایک بندی کا بیٹا ہوں. میری پیشانی تیرے قبضے میں ہے، تیرا حکم مجھ پر چلتا ہے. میں تیرے اس نام کے صدقے جو تُو نے اپنا نام رکھا ہے، جو کسی اپنے خاص بندے کو بتایا ہے، جو تُو نے اپنے کسی کتاب میں اتارا ہے، جو تُو نے اپنے خزانہ غیب میں چھپا کر رکھا ہے، اس کے صدقے تجھ سے بھیک مانگتا ہوں. انت جعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری وجلاء بصری. یہ دعا ہم بھی مانگ لیں جمع کے ساتھ. انت جعل القرآن ربیع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء ابصارنا وذهاب همومنا وغمومنا وشفاء امراضنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته اناء الليل واناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اے خدا، تو قرآن کو ہمارے سینوں کی بہار بنا دے، ہمارے دلوں کی رونق بنا دے، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، ہمارے سینے کا نور بنا، اور تو اپنے کرم سے اس قرآن کو ہمارے غموں، ہماری پریشانیوں کے جانے کا اور ہماری بیماریوں سے شفا ملنے کا ذریعہ بنا دے. اے خدا، جو ہم اس میں سے بھول گئے وہ یاد دلا دے، جو ہمیں سمجھ میں نہیں آیا وہ ہمارے دل میں ڈال دے، اور تو رات کی گھڑیوں میں اور دن کے لمحوں میں اس کی تلاوت نصیب فرما. میں نے دعا کرنے کے بجائے اسی دعا کا ترجمہ کر لیا، شاید اس کی برکت سے اللہ تعالی ہمارے لیے بھی اپنی کتاب کے دریچے کھول دے. اس سے پہلے، تفسیر سے پہلے ایک مقدمہ عرض کرتا تھا، اس بار نہیں محسوس ہوتا ہے اس کی کوئی ضرورت ہے، براہ راست ترجمہ شروع کریں گے. اور اس سے پہلے 2011 سے لے کر الحمدللہ 2019 تک کی تفسیریں جو ریکارڈ ہیں آپ لوگوں کے پاس موجود ہوں گی. اللہ کے کرم سے جو بھی اللہ نے کہلوایا اس میں کوشش کرتے تھے کہ زیادہ تر تفسیر کی بات بڑی تفصیل کے ساتھ ہوتی تھی. اس میں
मेरा मुद्दा दूसरा है कि लफ्जी तर्जमा समझ में आए, इसलिए मेरी गुजारिश है जितने हजरात अब सुन रहे हैं या जितने हजरात व्हाट्सएप के जरिए से जब पहुंचेगा तब सुनेंगे, कुरान पाक सामने रखें और कागज और कलम भी हाथ में लें और कोशिश करें कि अहम अल्फाज के मानी लिखें, अहम अल्फाज के मानी लिखते जाएं तो याद करने की तर्जमा कोशिश करें, इंशाअल्लाह अल्लाह अपने करम से आसान करेगा और समझ में आ जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हर शख्स किताब से पहले किताब का एक तारुफ लिखता है, उसको दिबाचा कहते हैं, मुकदमा कहते हैं। अल्लाह ने भी अपनी किताब से पहले उसका मुकदमा और उसका दिबाचा उतारा। देखिए कुरान पाक कहाँ से शुरू होता है, तो अक्सर लोग बोलते हैं अलिफ लाम मीम से, कहाँ खत्म होता है, वन नास पर। और पहला पारा उसका नाम भी देखिए लिखा अलिफ लाम मीम, तो फिर सूरह फातिहा किस मकाम पर है, किस बारे में है, ये कुरान का दिबाचा है, इसको अलग से रखा गया, इसके अंदर पूरे कुरान का निचोड़ है। सात आयतें हैं लेकिन सात आयतों में गोया कुरान की सात मंजिलों का निचोड़ है, इसीलिए हर नमाज के अंदर इसको जरूरी करार दिया गया, हर रकात में पढ़ो ताकि बार बार पूरे कुरान का एक निचोड़ सामने आ जाए। सबसे पहली बात, अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें लिल्लाही, अल्लाह ही के लिए हैं। सबसे पहले इंसान अपने जहन को इसके लिए खाली करे कि तारीफ अल्लाह के सिवा किसी की नहीं हो सकती। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें लिल्लाही, अल्लाह के लिए हैं। रब्बिल आलमीन, जो सारे जहानों का रब है। जहान कायनात के एक हिस्से को कहते हैं, इंसान एक जहान है, फरिश्ते एक जहान हैं, जिन्नात एक जहान, हैवान एक जहान, नबतात एक जहान, हजरात एक जहान, और फिर ये दुनिया एक जहान, आखरत एक जहान, जमीन एक जहान, आसमान एक जहान, इन सारे जहानों का मालिक अल्लाह है। रब के माना मालिक भी है और रब के माना पालने वाला भी, सारे जहानों को पालने वाला अल्लाह है। अल्लाह करे कि जब हम नमाज में पढ़ें तो हमें ये तस्वुर आए कि अल्लाह ही सारे जहानों का पालनहार है और हमारा भी वही पालनहार है। अल्हम्दु, तमाम तारीफें, ये तमाम किसका तर्जमा किया, आगे भी आएगा, अलिफ लाम मीम का, जो अलिफ लाम का जो शुरू में आ रहा है, मुख्तलिफ मानी आएंगे, मुतायन चीज पर आता है अल, और उसके अलावा इसके माना तमाम होता है। अल्हम्दु, तमाम तारीफें लिल्लाही, अल्लाह ही के लिए हैं। रब्बिल आलमीन, जो तमाम जहानों का पालने वाला है। अर्रहमान, दूसरी सिफत उसकी, बहुत ज्यादा रहम करने वाला है। रहमान के अंदर वो मुबालगा है जिसको किसी जबान में बयान करना आसान नहीं, बहुत रहम करने वाला, अपनों को भी नवाजता है और जो उसको नहीं मानते उनको भी नवाजता है। अर्रहीम, बहुत ज्यादा रहम करने वाला है, बार बार रहम करने वाला है। रहमान का मफहूम के सबको नवाजता है और रहीम का मफहूम बार बार नवाजता है, दुनिया में भी नवाजेगा, आखरत में भी नवाजेगा, लेकिन बहुत ज्यादा रहम ये दुनिया में किस पर होगा, सब पर होगा, मानने वालों पर भी, न मानने वालों पर, सब पर उसका करम होगा। इसीलिए अरबी का मुहावरा बन गया, रहमानुद्दुनिया व रहीमुल आखिरा, दुनिया के एतबार से अल्लाह रहमान है, बहुत ज्यादा देने वाला है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ इंशाअल्लाह आज ही आएगी, उन्होंने दुआ की, ए परवरदिगार जो तुझे माने उनको रिज़्क़ अता फरमा, लेकिन अल्लाह ने फरमाया वमन कफरा, जो नहीं मानेंगे कुफर करेंगे उनको भी अता करूंगा। ये है रहमान का मफहूम, बहुत देता है, फिरौन को देता है, नमरूद को भी देता है, जब तक उनको जिंदगी दी तब तक उनको दे रहा है सबको। रहीम, बहुत मेहरबान है, बार बार रहम कर रहा है, लेकिन रहीमुल आखिरा, आखरत में जो उसकी मेहरबानी है वो अपनों पर होगी, जालिमों को नहीं नवाजा जाएगा, उनको चूंकि वो फैसले का दिन है उनके लिए सजा का फैसला होगा। उसी तरफ जहन को मुंतकिल किया, मालिक यौमिद्दीन, मालिक है वो यौमिद्दीन, फैसले का दिन का, इंसाफ के दिन का मालिक है,
इय्याका नअबुदु, हम उसी की इबादत करते हैं। इय्याका नअबुदु, जब ये सिफात इंसान के सामने आती हैं तो गोया तसव्वुर में अल्लाह उसके सामने आ जाता है। हमारी तफसीरों में बड़ी मजबूत तफसीर है काजी बेज़ावी की, बेज़ावी शरीफ के नाम से। उन्होंने यहां एक सवाल किया कि यहां तक इंसान कहता है उस अल्लाह के लिए तारीफ जो जहानों का पालने वाला है, जो बड़ा मेहरबान है, जो बहुत रहम करने वाला है, मालिक यौमिद्दीन, जो फैसले का दिन का मालिक है। दीन के माना फैसला, दीन के माना फैसला करके इंसाफ के साथ फैसला करना, इसलिए दीन के माना इंसाफ, इंसाफ करके फिर सजा देना या जजा देना, तो दीन के माना सजा और जजा भी, इसीलिए मुख्तलिफ तराजिम में आप मुख्तलिफ तर्जमा देखते होंगे। और चूंकि ये सब कुछ आखरत में होगा तो इसलिए दीन के माना आखरत भी कर देते हैं, वो आखरत का भी मालिक है। जब ये सिफात पढ़ता है इंसान, सुनता है, तो उसके तसव्वुर में आता है ये सब कुछ अल्लाह कर रहा है, फिर वो नहीं बल्कि वो तू सामने आ गया। इय्याका, तेरी ही नअबुदु, हम इबादत करते हैं, तेरी ही, यही किसका तर्जमा हुआ, इय्याका, तेरी ही नअबुदु, हम इबादत करते हैं, व इय्याका, और तुझ ही से, नस्तईनु, हम मदद मांगते हैं। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु ने खुद तफसीर फरमाई कि यह ताकीद क्यों है तेरी ही, फरमाया इसलिए कि लोग अल्लाह की इबादत करते थे और आज भी करते हैं, मगर सिर्फ तन्हा उसकी नहीं करते थे, उसके साथ औरों की भी करते थे, इसलिए कुरान पाक ने जोर दिया तेरी ही इबादत करते हैं, और जब इबादत तेरी करते हैं तो मदद भी तुझ ही से मांगते हैं, कोई तुझ तेरे सिवा हाजत रवा नहीं, मुश्किल कुशा नहीं, मददगार नहीं, तो सबसे पहली क्या मदद तुझसे मांगते हैं, ऐ मालिक तू हमें सीधा रास्ता दिखा दे, इससे बड़ी और क्या मदद चाहिए, एहदी, दिखा दे तू, चला दे तू हमको, चला तू हमको, ना हमको, अस्सिरातल मुस्तकीम, सीधे रास्ते पर। जिसको नहीं नसीब है, अजीब लफ्ज है, तो वो तर्जमा करेगा दिखा दे, अभी तो नजर ही नहीं आ रहा है, और जिसको नजर आया, जो चल रहा है, उसके लिए तर्जमा होगा चला तू, यानी जिस रास्ते पर, सिराते मुस्तकीम पर तूने मुझे लगा दिया, अब इस रास्ते पर चला तू हमें। अस्सिरातल मुस्तकीम, सीधा रास्ता, और सीधा रास्ता किसको कहते हैं, कुरान अपनी तफसीर खुद करता है, आगे कई जगह आएगा, इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फअबुदूहु हाजा सिरातुम मुस्तकीम, लोग ये बात तस्लीम कर लें कि सबका रब अल्लाह है, और फिर उसी की इबादत करना मान लें, हाजा सिरातुम मुस्तकीम, यही सीधा रास्ता है। इसकी दुआ मांगता है इंसान मदद के लिए सबसे पहले, क्यों, इसलिए कि और चीजों की भी जरूरत है इंसान को, मगर वो तो सबको मिल जाती हैं, असल मसला वो है जो अल्लाह ने अपने खास बंदों को अता फरमाई नियामतें, और वो है सिरात मुस्तकीम की नियामत। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के खास बंदे, अल्लाह ने फरमाया हमने उनको बहुत नियामतें दी, क्या नियामत दी, वहदैनाहु इला सिरात मुस्तकीम, हमने उनको सीधा रास्ता दिखाया। हजरत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया हैं, फरमाया हमने आपको बहुत नियामतें दी, खास क्या नियामत दी, इन्नका अला सिरात मुस्तकीम, आपको सिरात मुस्तकीम अता फरमाया, तो ऐ परवरदिगार ये सीधा रास्ता तुझे चाहिए, तेरा चाहिए, दिखा तू, चला तू हमको सीधे रास्ते पर, क्या है सीधा रास्ता, मुझे और आपको तौफीक मिल जाए, सिर्फ हम अपने मालिक की इबादत करते रहें, उसके हुक्मों पर चलते रहें, उसी से मदद मांगते रहें, और इसी रास्ते में फिर मौत आ जाए, मौत से पहले किसी मोड़ पर हम फिसल ना जाएं, इसी रास्ते में जब मौत आती है तो इसी को अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा फरमाते, फुज्तु रब्बिल काबा, काबा के रब की कसम आज कामयाब हो गया कि जिस रास्ते पर लगा था उसी पर मौत आ गई। सिरातल्लज़ीना, सीधा रास्ता, अब यहां खुद उसकी तारीफ फरमा रहे हैं, किसका है, कौन है सीधा रास्ता, सिरातल्लज़ीना, उन लोगों का रास्ता, अल्लज़ीना, ये अल्लज़ी आएगा, कभी अल्लती आएगा, कभी अल्लज़ीना होगा, इसके माना उर्दू में होंगे जो, जिस, जिन,
और आगे जो अलैहिम कभी आला कभी इला, इसको इसके साथ जोड़कर तर्जमा करें तो आसान होता है। अलैहिम के माना उन पर, लेकिन अल्लज़ी की वजह से इसको जोड़ लो तो अल्लज़ीना अलैहिम, जिन पर अनअमता तूने इनाम फरमाया, उनका रास्ता चाहिए। गैरिल मग़दूब अलैहिम, जिन पर गजब नाजिल किया गया उनका नहीं, गैर के माना अलावा सिवा, अल मग़दूब अलैहिम, गजब किया गया है अलैहिम जिन पर, जिन पर गजब किया गया है उनका रास्ता नहीं। कौन जिन पर गजब किया गया है? बहुत हैं, कौम आद है, कौम समूद है, जिनके नाम कुरान पाक ने लिए हैं। और खास तौर से कहा जाता है कि यहूदियों पर अल्लाह की लानत हुई इसलिए कि उन्होंने जान बूझ करके सिराते मुस्तकीम छोड़ा, उनके रास्ते पर हमको चलने से बचा। उनका रास्ता नहीं, जो तेरे इनाम याफ्ता लोगों का रास्ता है उस रास्ते पर चला। वलद्दालीन, और उनके रास्ते पर भी चलाने से बचा। अद्दालीन, जो फिसलने वाले हैं, जो भटकने वाले हैं, जो रास्ते चलते चलते गुमराह होने वाले हैं, ये कौन लोग हैं? कहा गया कि वो तबका इंसानों का जो चलना चाहता था सीधे रास्ते पर, लेकिन अपनी मर्जी से सीधा रास्ता तलाश करता रहा और फिर इस सीधे रास्ते की धुन में वो रास्ते से फिसल गया, और कोई किधर को निकला और कोई किधर को चला गया। वो सब फिसलने वाले हैं, उनके रास्ते पर चलने से बचा। और कहा जाता है कि इस तबके में जिनको हम मिसाल के तौर पर पेश कर सके, कौन है फिसलने वाले? का ईसाई फिसलने वाले हैं। उन्होंने रोहबानियत को इख्तियार किया और ये सोचकर इख्तियार किया कि हम सीधे रास्ते पर चल रहे हैं, लेकिन वो सीधे रास्ते पर नहीं चल रहे थे, वो फिसल गए। यहां तक कि जंगलों में रहने लगे और वो रोहबानियत जो उनके दीन की पहचान थी, किसी वक्त में वही उनके लिए तबाही का जरिया बनी। उस रास्ते से उनके यहां जितनी बेदीनी आई, इतनी बेदीनी किसी और रास्ते से नहीं आई। ऐ खुदा, तो हमें इन लोगों के रास्ते पर चलने से भी बचा। जिन पर गजब नाजिल हुआ उनका भी नहीं, जो रास्ते से भटक गए उनका भी नहीं, फिर किन का रास्ता? जिन पर तेरा इनाम हुआ, नेक लोगों का रास्ता। ये नेक लोग कौन हैं? आगे सूरह निसा में आएगा, मिनन नबीगीन व सिद्दीकीन व शुहदा व सालिहीन। ये चार लोग नबियों का रास्ता, सिद्दीकों का रास्ता, शहीदों का रास्ता, नेक लोगों का रास्ता। इस रास्ते पर तू हमको चला और इसी पर चलने की तौफीक अता फरमा। और जब ये कोई पढ़े तो फिर वो खुद भी कहे और सुनने वाला भी कहे आमीन। ऐ परवरदिगार, इस दुआ को कबूल फरमा। आप ये दुआ भी इसके साथ करें कि अल्लाह ताला इस कुरान को, किताब को समझने में भी हमको सीधे रास्ते पर चलाए। जो अल्लाह की मुराद हो हम वही समझें, जो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया हम वही समझें, अपनी तरफ से कहीं फिसल ना जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरह बकरा शुरू होती है। सूरह बकरा, जिस तरह की आपको मालूम है, कुरान पाक की सबसे लंबी सूरत है, इसलिए इसमें बहुत फैले हुए मजामीन हैं। और कहा जा सकता है कि दीन इस्लाम को पूरी तफसील के साथ इस सूरत में बयान कर दिया गया है। शायद ही कोई हुक्म बच गया हो जो इस सूरत से बाहर रहा, लेकिन मोटे तौर पर सूरत के मजामीन की तकसीम आप कर सकते हैं दो हिस्सों में। लैसल बिर्रा, जहां से दूसरे पारे का पाव रुबू शुरू होता है, वहां तक एक मजमून है, वहां से आगे दूसरा मजमून है। वहां तक क्या मजमून है? ईमान वालों की सोच कैसी होनी चाहिए, अकीदा कैसा होना चाहिए, वहां तक उसको बयान किया गया। लैसल बिर्रा से लेकर के सूरत के खत्म तक अहकाम दिए गए कि ईमान वालों के आमाल कैसे होने चाहिए, उनका बयान है। लेकिन जो ये पहला हिस्सा है, इसमें बड़ी तफसील के साथ यहूद का तज़किरा होगा। मकसूद क्या है? कि ये हैं उनके फिसलने के रास्ते, यहां यहां से वो फिसले थे, तुम इन जगहों पर फिसलने से बचना। उनके इस तरह सोच बनी थी, ये उनके अकीदे थे, ये उनके अमाल थे, ऐसे काम करने से तुम बचना। क्योंकि हमसे पहले जिनको असहाबे इल्म कहा जाता था, किताब वाले कहा जाता था, उनमें पहला तबका यहूदियों का था, इसलिए इस सूरत में तफसील के साथ उनका तज़किरा। लेकिन उनके पहलू ब पहलू ईसाइयों का भी तज़किरा रहेगा, और जो दूसरी सूरत शुरू होगी बिल्कुल इसी तरतीब से आधी सूरत में वहां
ईसाइयों का तज़किरा होगा और ये बताया जाएगा कि ईसाई इन रास्तों से फिसले, तुम इन रास्तों में फिसलने से बचो और देख लो गुमराही किन किन राहों से आती है, इन रास्तों पर चलने से बचो। तो जो है गैर المغضوب علیہم था और वल الضالین, उसी तरतीब से आगे उनका तज़किरा है। यानी पहले गैर المغضوب यहूदी, तो इस सूरत में उनका तज़किरा, और वल الضالین ईसाई सूरह आले इमरान में उनका तज़किरा, लेकिन यहूदियों के साथ साथ बीच बीच में ईसाइयों का भी और ईसाइयों के साथ साथ बीच में यहूदियों का भी। कुरान पाक किसी कौम की किताब नहीं है, किसी खास तबके की, सबकी किताब है। तो यहूदियों को भी झंझोड़ा जाएगा उसमें कि इन इन राहों से तुम भटक गए हो, अब तौबा करो, बाज आ जाओ। तरतीब बहुत अजीब है। शुरू सूरत में कुरान पाक का तारुफ कराया जा रहा है और बताया जाएगा कि यह किताब हिदायत है। हिदायत किन को मिलती है उनका तारुफ कराया जाएगा, उसके बाद फिर बताया जाएगा किन किन को हिदायत नहीं मिलती है, उनका तफसीली तज़किरा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम हुरूफ मुकत्तआत हैं। यहां पर इनके माना समझ लें तो बार बार दोहराएंगे नहीं। अकाबिर से तीन माना इनके, पांच माना तकरीबन मशहूर हैं और उनको तीन में भी समेटा जा सकता है। एक तो ये कि अल्लाह ही इनकी मुराद जानता है। हमारी मशहूर तफसीर जलालैन, उसने भी इसी माना को लिया, अल्लाह आलम भी मुराद ही बिदाली। लेकिन जब अल्लाह ही जानता है तो नाजिल किस लिए किया, का ये भी इम्तिहान है कि जिनको बंदे समझते हैं उनको भी मानते हैं और जिनको नहीं समझते उनको भी मानते हैं। और कुरान पाक समझ कर पढ़ने में भी सवाब है, लेकिन बेसमझे आदमी पढ़े तब भी सवाब है। जिस तरह अलिफ लाम मीम नहीं समझता मगर तब भी पढ़ने पर सवाब जरूर है। दूसरे माना, अल्लाह इसके माना जानता है, अल्लाह के हबीब जानते हैं। अगर ये माना है तो ये अरबों के उस मिजाज के मुताबिक है कि जब वो किसी को कुछ लिखते थे तो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करते थे कि लिखने वाला समझे और जिसको लिखा गया है मुरसल इलैहि वो माना समझे। दो माना हुए। तीसरे माना, इसमें अल्लाह ताला के मखसूस नामों की तरफ इशारा है, और मखसूस नामों में फिर दो हिस्सा, एक ये कि शायद अल्लाह का नाम है अलिफ लाम मीम, यही उसका नाम है, इसी तरह काफ उसका नाम है, यासीन उसका नाम है, ताहा उसका नाम है, अलिफ लाम रा उसका नाम है। ये भी तफसीर की गई और ये भी की गई कि नहीं, अलिफ से उसके एक नाम की तरफ इशारा है और लाम से उसके एक नाम की तरफ इशारा है और मीम से उसके एक नाम की, इसके मुकद्दस इस्म की तरफ इशारा है। मसलन अलिफ से मुराद अल्लाह, लाम से इशारा लतीफ, मीम से इशारा मजीद या मालिक, कुछ भी ले लें। ये दो तफसीरें हो गई एक ही के बीच में। और पांचवी या चौथी तफसीर जो बहुत ज्यादा उर्फ में मशहूर है, वो अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से है कि इनसे मखसूस मानी की तरफ इशारा होता है, मखसूस मानी की तरफ। और बाद ने कहा कि सूरत का निचोड़ इसके अंदर आ जाता है, पूरी सूरत का मखसूस मानी की तरफ इशारा। यानी जिस तरह आजकल शॉर्टकट हरूफ इस्तेमाल करने का तरीका है, इसी तरह गोया ये बड़े जुमले का एक मुख्तसर लफ्ज है। तो कैसे, मसलन तो कहा गया कि अलिफ से मुराद अल्लाह, तो मुराद क्या है, हाजा कलामुल्लाह, ये अल्लाह का कलाम है। तो लाम से मुराद जिब्राइल, तो मकसद नज़ला बिही जिब्राइल, इसको लेकर उतरे हैं जिब्राइल अलैहिस्सलाम। और मीम से मुराद मोहम्मद, तो पूरा जुमला क्या है, व उन्ज़िला अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये पांच तफसीरें की गई और तफसील और भी है, लेकिन हमें तफसील इस मौके पर नहीं करनी है, तर्जमे पर नजर है, इतना भी काफी है। और पांचों में से जो भी कोई करेगा, चूंकि बड़ों से मनकूल हैं तो पांचों मोतबर हैं, लेकिन चूंकि एक रिवायत की ताईद होती है एक तफसीर की एक हदीस से कि अल्लाह की मखसूस सिफात की तरफ इशारा है, चूंकि एक मौके पर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की दुआ है, माजमे तबरानी वगैरह ने नकल किया, या हा मीम ऐन सीन काफ उन सुरना, काफ हा या ऐन स्वाद उन सुरना, ए काफ हा या ऐन स्वाद तू हमारी मदद फरमा। तो जाहिर है मदद अल्लाह से मांगी जाती है, तो इसका मतलब कि यह अल्लाह के मखसूस अस्माए हुस्ना की तरफ इशारा है।
और जिन लोगों को अल्लाह ताला ने दुआ मांगने का सलीका दिया है वो भी कहते हैं कि हुरूफ़ मुक़त्तआत कहकर के फिर दुआ मांगना ये बहुत ज्यादा कबूलियत की उम्मीद वाली दुआ होती है। इसलिए इस तफसीर को ताईद हासिल है और ये ज्यादा मोतबर लगती है। ज़ालिकल किताब ला रैब फी ज़ालिकल किताब, ज़ालिका के मान अरबी में वो होता है, लेकिन यहां वो तो कुरान नहीं हमारे सामने मौजूद है, लेकिन एक दूसरी तफसीर ये भी है कि ज़ालिका अरब उस मौके पर इस्तेमाल करते हैं कि जब कोई शख्सियत कोई चीज मर्तबे के एतबार से बहुत ऊंची हो तो गोया वो हमारे पास नहीं बल्कि हमसे दूर है। ये फारसी का भी अंदाज है। हजरत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आ हजरत कहते हैं, उर्दू वाले उसी का तर्जमा आप करते हैं हाजिर से, आ हजरत वो हजरत। तो ज़ालिका का माना कोई बुलंद चीज, और इशारा होता है कि ये वो बुलंद पाया किताब है। तो आप यूं तर्जमा कर सकते हैं ज़ालिकल किताब, ये वो किताब है अजीम शान किताब, ला रैब फीही, जिसमें कोई शक नहीं। अरब के लोग शक तो कर रहे थे, कहा वो अकल के अंधे हैं, लेकिन हकीकत में जब इंसान गौर करेगा इसमें कोई शक नहीं। बाकी जितनी किताबें हैं वो सिर्फ शक के दरवाजे खोलती हैं और इश्कालात छोड़कर चली जाती हैं, इश्काल का हल नहीं बताती। कुरान पाक वाहिद किताब है जो इश्काल नहीं पेश करता है बल्कि हल पेश करता है, इसमें कोई शक नहीं। शक की बात क्या है, जो कुरान पाक ने आज तक की खबरें दी हैं कौम आद कौम समूद, आज तक उसमें कोई शक नहीं निकाल सका कि ये कोई वाकया नहीं था, कुरान ने ऐसे बयान कर दिया। आइंदा के लिए जो बातें कुरान पाक ने बयान की उसमें कोई शक नहीं, बल्कि जो पेशिन गोइयां की थी उसमें कोई शक नहीं, और इंसानों ने देखा कि वो उसी तरह पूरी हुई हैं। मक्का में कहा गया सयुहज़मुल जमउ वयवल्लूना दुबर, अनकरीब ये सारे हारेंगे। मक्का में कहा गया था लागली बन्ना अना व रसूली हक्कन अलैना नसरुल मुमिनीन, लेकिन इसको पूरा होता हुआ लोगों ने देखा, न पेशिन गोइयों में शक न खबरों में शक, जो आइंदा के लिए बयान किया गया ना उसमें कोई शक, ला रैब फीही इसमें कोई शक नहीं। हुदन लिल मुत्तकीन, हुदन जबरदस्त हिदायत है। ये जबरदस्त किसका तर्जमा है, अरबी ग्रामर जानने वाले समझ जाएंगे कि हुदन मसदर है, तो होना चाहिए था हादिन, ये जबरदस्त हिदायत देने वाली है, मगर किसको रास्ता दिखाएगी, किसको रास्ते पर चलाएगी, लिल मुत्तकीन परहेजगारों को, जिसका मतलब यह है कि जो चलना चाहे उसको चलाएगी और जो न चलना चाहे तो कुरान पाक उसको सुनाता रहो, कोई हिदायत नहीं मिलेगी। कौन है मुत्तकी लोग जो हिदायत पर चलना चाहते हैं, अल्लज़ीन यूमिनूना बिलगैब, अब ये सिफात बयान हो रही छह सिफते हैं, अल्लज़ीन जो लोग यूमिनूना ईमान लाते हैं बिलगैबी गैब पर, यानी उन हकीकतों पर जिनको वो देखते तो नहीं है लेकिन अल्लाह ने बयान की है इसलिए उनको मानते हैं, जन्नत को जहन्नम को महशर को कुर्सी को अर्श को नहीं देखा लेकिन अल्लाह ने बयान किया इसलिए मानते हैं। दूसरी सिफत वयुकीमून अस्सला, वयुकीमून और वो कायम करते हैं अस्सला नमाज को, यानी कहा पढ़ते हैं बल्कि कायम करते हैं, कायम का मतलब अकाबिर ने बयान किया अद्दुहा बिहुकूकिहा, नमाज को उस तरह पढ़ते हैं जिस तरह पढ़नी चाहिए, उसकी पूरी सुन्नत और मुस्तहबात की रियायत करते हैं। तीसरी सिफत वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, वमिम्मा और उसमें से, मा जो, देखिए मा के बहुत माना आएंगे लेकिन एक बहुत ज्यादा जो बार बार आएगा वो माना जो, मिम्मा और मिन के माना से, और उसमें से जो रज़क़ना हमने रोजी दी, हम उनको युन्फिकून वो उसमें से खर्च करते हैं। तीन सिफतें हो गई। चौथी वल्लज़ीन युमिनून बिमा उन्ज़िल इलैका, और वो लोग जो ईमान लाते हैं बिमा उस चीज पर उन्ज़िला जो नाजिल की गई, इलैका आपकी जानिब, ए रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी जानिब जो कुछ नाजिल किया गया जो उस पर ईमान लाते हैं, ये चौथी सिफत, यानी आप पर कुरान उतारा गया इस पर ईमान लाते हैं, और जो कुछ आप इरशादात फरमाते हैं बेशक वो तिलावत नहीं किए जाते कुरान पाक की तरह, लेकिन वो भी चूंकि अल्लाह की तरफ से ही दिए हुए अहकाम हैं उनको भी मानते हैं। वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिका,
اور جو ایمان لاتے ہیں ما اس چیز پر انزلہ جو اتاری گئی من قبلی کا آپ سے پہلے تورات اور انجیل اتری ان کو مانتے وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ اور آخرت پر ہی وہ یقین کرتے ہیں یہ تاکید والا لفظ ہے آخرت ہی پر یقین کرتے ہیں مطلب جو کچھ کرتے ہیں صرف آخرت ہی کے لیے کرتے ہیں دنیا تو ان کے سامنے ہے ہی نہیں اور آخرت پر یقین کرتے ہیں خاص طور سے جنت کو مانتے ہیں جہنم کو مانتے ہیں اور آخرت کے فیصلے کو مانتے ہیں اسی لیے وہ اسی فکر میں رہتے ہیں کہ وہاں کیا بنے گا یہ وہ طبقہ ہے جن کو قرآن سے ہدایت نصیب ہوگی اب ان کے 6 صفات بیان کر کے اعلان ہوا اولئک علی ھدی من ربہم اولئک یہ ہیں وہ لوگ علی ھدی من ربہم جو ہدایت پر ہیں ھدن ہدایت پر ہیں من ربہم اپنے رب کی طرف سے ان کے رب کی طرف سے ان کو جو راستہ دکھایا گیا یہ اس راستے پر ہیں اور رب نے ان کی گواہی دے دی کہ یہ صحیح راستے والے لوگ ہیں جن کو یہ 6 صفات نصیب ہیں اور جن کو یہ نہیں نصیب ہیں اس کا مطلب وہ راستے پر نہیں ہیں اپنے آپ کو بے وقوف نہ سمجھتے رہیں مرتے دم تک کہ ہم بھی ٹھیک راستے پر ہیں وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں اردو والے ترجمہ کر لیتے ہیں یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں لیکن فلاح کامیابی اور فلاح ایک نہیں ہے فلاح اس کامیابی کو کہتے ہیں جس کے بعد ناکامی نہیں ہے تو اصلی فلاح پانے والے جو دنیا میں بھی کامیاب اور مر کر کے بھی کامیاب وہ یہی طبقہ ہے اس کے مقابلے میں جو نہ مانے اس قرآن کو اور نہ ہدایت پر آنا چاہے تو اس کو بھی قرآن سے ہدایت نصیب ہوگی فرمایا نہ اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ اوہو بے شک وہ لوگ الَّذِينَ كَفَرُوا جنہوں نے کفر کیا اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے ترجمہ کیا خالص کفر نہیں بلکہ جنہوں نے فیصلہ کر لیا ہم کو کفر پر ڈٹ جانا ہے ماننا ہی نہیں ہے جب یہ فیصلہ کر لے کوئی تو پھر اس کو قرآن سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا سوا ان برابر ہے علیہم ان پر اَنذَرْتَهُمْ یہ اس کے معنی یہیں یاد کر لیں بار بار آئے گا جب اکیلا آ ہو تو اس کے معنی ہے کیا کیا انذرتا آگاہ کیا آپ نے ہم ان کو برابر ہے ان کے لیے کیا آپ نے ان کو آگاہ کیا اگر آپ آج تک ان کو سمجھاتے رہے سورۃ بقرہ مدنی ہے مکہ کے 13 سال ان کو سمجھایا لیکن آپ نے ان کو سمجھایا کوئی فائدہ نہیں ام لم تنذرہم یا آپ نے ان کو نہیں آگاہ کیا انذر ینذر آگاہ کرنا آئندہ آنے والے کسی خطرے کو بتانا آپ نے ان کو آگاہ کیا تب بھی برابر آپ نے ان کو آگاہ نہ کیا تب بھی برابر اور انذرتہم ام لم تنذرہم عربی گرامر کے اعتبار سے اس کا مختصر ترجمہ ہوتا ہے برابر ہے ان پر انذرتہم آپ کا ان کو آگاہ کرنا ام لم تنذرہم یا آپ کا ان کو آگاہ نہ کرنا لا یؤمنون یہ ایمان نہیں لائیں گے کیوں انسان کی بدبختی کا یہ عالم ہے کہ وہ گناہ کرتے کرتے ایک وقت میں وہاں پہنچ جاتا ہے کہ جہاں اس کے لیے ہدایت کے دروازے بند ہو جاتے ہیں وہ خود گناہ کرتا ہے اس کی روح مر جاتی ہے پھر گویا اللہ کی طرف سے کہہ دیا جاتا ہے کہ اب تجھے ہدایت نہیں ملنے والی اسی کو فرمایا ختم اللہ ختم مہر لگا دی اللہ نے علی قلوبہم ان کے دلوں پر مہر لگ چکی وعلی سمعہم اور ان کے کانوں پر مہر لگ چکی ہے اب صحیح بات دل میں اترتی نہیں اور صحیح بات کان میں جاتی نہیں اور سمجھتے نہیں وَعَلَىٰ أَبْصَارِهِمْ غِشَاوَةٌ اور ان کی آنکھوں پر پردہ ہے یعنی جب انسان گناہ کرتے کرتے اس موڑ پر پہنچ جائے کہ اس کی آتما ہی مر جائے تو کسی کے سنانے سے سنتا نہیں سمجھانے سے سمجھتا نہیں اور عبرت کے مقامات دیکھتا ہے مگر نظر نہیں آتا ہے آج بھی دیکھئے پوری دنیا عبرت سے دوچار ہے مگر اس کے باوجود سب کہتے ہیں ہم مقابلہ کریں گے اس بیماری کا ارے اللہ کے سامنے کیا مقابلہ کرو گے وَعَلَىٰ أَبْصَارِهِمْ اور ان کی نگاہوں پر غشاوۃٌ پردے ہیں وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے اب گناہ کرتے کرتے وہاں پہنچ گئے اب ان کے لیے ہدایت نہیں ان کے لیے بڑا عذاب ہے
وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ. ایک اور طبقہ ہے اس کو بھی ہدایت نہیں ملتی ہے قرآن سے. وہ کون سا طبقہ ہے؟ بڑے توجہ سے سنیں. جو قرآن سنتا ہے اور ظاہری طور پر کلمہ بھی پڑھتا ہے لیکن تفریح کے لیے، آخرت کا ڈر نہیں، اللہ کی محبت نہیں، حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں، آخرت کی فکر نہیں، بس ایسے تفریح کے طور پر اور مسلمانوں کو اور ایمان والوں کو بیوقوف بنانے کے لیے. ایمانی معاشرے میں ہے تو ایمان والا بن جاتا ہے، بے ایمانی معاشرے میں جاتا ہے ویسا بن جاتا ہے. فرمایا اس کو بھی قرآن سے ہدایت نہیں نصیب ہوگی. اور یہی وہ طبقہ ہے جو سب سے زیادہ خطرناک ہے، اس لیے اس کا بڑا تفصیل سے تذکرہ پورے ایک رکوع کے اندر. ان کو منافق کہتے ہیں. عام طور پر جب منافق کا نام ہم سنتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں منافق جو ہیں غیر مسلم ہوتے ہیں. غیر مسلم منافق نہیں ہوتا ہے، مسلمان منافق ہوتا ہے کہ جو دل سے نہیں مانتا ہے، بس ظاہری طور پر اظہار کرتا ہے کہ میں ایمان والا ہوں. وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے کچھ ہیں ایسے. یہ کچھ کس کا ترجمہ کیا؟ یہ من کا معنی کبھی کبھی کچھ بھی ہوتا ہے. وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں، من جو یقولو کہتے ہیں آمنا، ہم ایمان لے آئے، باللہ اللہ پر، وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور آخرت کے دن پر. لیکن اللہ کہہ رہا ہے، کہہ رہے ہیں، یہ زور زور سے کہیں گے، کلمہ بھی پڑھیں گے، اسلام زندہ باد نعرے بھی لگائیں گے. وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، اور نہیں ہیں یہ ایمان والوں میں سے، یہ ایمان والے نہیں ہیں، اور یہ ہر دور میں رہیں گے. حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ احد کے لیے گئے، 1000 لوگ ساتھ تھے، 700 رہے، 300 باہر نکل گئے. حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اس مبارک دور میں ایسے لوگوں کے ہونے کا مطلب ہی یہی ہے کہ یہ مخلص لوگوں کے شانہ بشانہ قیامت تک چلتے رہیں گے. وما هم بمؤمنین، اور یہ ایمان والے نہیں ہیں تو کلمہ کیوں پڑھ رہے ہیں؟ یخادعون، دھوکا دیتے ہیں، اللہ اللہ کو، والذین آمنوا، اور ان لوگوں کو بھی جو مخلص ایمان والے ہیں، جو صحیح طور پر ایمان لائے ہیں. والذین، اور ان لوگوں کو جو آمنوا ایمان لائے. وما یخدعون، اور وہ دھوکا نہیں دیتے، الا انفسهم، مگر اپنے آپ کو. وما یشعرون، اور وہ شعور نہیں رکھتے ہیں، سمجھتے نہیں ہیں. آج بھی بہت سارے لوگ کہتے رہتے ہیں میں بیوقوف بناتا ہوں ماں باپ کو، بیوقوف بنا کے پیسے لے لیتا ہوں، چوری سے لے لیتا ہوں، میں اپنے استاد کو بھی بیوقوف بنا دیتا ہوں. وہ اصل میں ان کو بیوقوف بنا رہا ہے، اپنے آپ کو بیوقوف بنا رہا ہے. وما یخدعون، اور وہ دھوکہ نہیں دیتے ہیں کسی کو بھی، الا انفسهم، الا کے معنی مگر، بہت جگہ آئے گا، انفسهم، اپنے آپ کو. وما یشعرون، اور وہ سمجھتے ہی نہیں ہیں، پتہ ہی نہیں چل رہا ہے کہ ہم اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. ایسا کیوں کرتے ہیں؟ فی قلوبهم مرض، ان کے دلوں میں مرض، ان بیماری ہے. فزاد، تو بڑھا دیا ہوں ان کو اللہ اللہ نے، مرضاً، بیماری کے اعتبار سے. ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. بما کانوا یکذبون، ان کے جھوٹ بولنے کی وجہ سے، ایمان کا جھوٹا دعویٰ کرنے کی وجہ سے جھوٹ بول رہے ہیں کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں. اگر مانتے ہیں تو اس کے حکموں کو کیوں نہیں مانتے ہیں؟ ایک آدمی کلمہ پڑھتا ہے، کہتا ہے میں مسلمان ہوں مگر نماز نہیں پڑھتا ہوں. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ایک نماز چھوڑے وہ کافر ہو جاتا ہے، تو یہ کیسا مسلمان ہے؟ اللہ کے حبیب نے فرمایا مومن کچھ بھی ہو سکتا ہے مگر جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے. جھوٹ بھی بول رہا ہے اور کہتا ہے میں مسلمان ہوں، ایمان کا دعویٰ کر رہا ہے، نہ نماز پڑھ رہا ہے، نہ روزہ رکھ رہا ہے، نہ زکات دے رہا ہے، نہ حج کر رہا ہے، نہ جھوٹ کو چھوڑتا ہے، نہ غیبت کو، نہ چغلی کو، نہ حسد کو، نہ کینہ کو، نہ بغض کو، اور کہہ رہا ہے کہ میں مسلمان ہوں. فرمایا بما کانوا یکذبون، ان کے لیے دردناک عذاب ہے ان کے جھوٹ بولنے کی وجہ سے. ایسے لوگ کیا سوچتے ہیں؟ اپنے آپ کو بڑا عقل مند، بڑا دانشور، دوسروں کو بے وقوف. وَإِذَا قِيلَ، اور اذا، جب، قِيلَ، کہا جاتا ہے لہم، ایسے لوگوں سے، لا تفسدوا فی الارض، مت فساد کرو، فی الارض، زمین میں. زمین میں کیا فساد کر رہے ہیں؟ یہ کہ ایمان والوں کے ساتھ ایمان والے بے ایمانوں کے ساتھ ویسے ہی بن گئے، یہ بہت بڑا فساد ہے. تو آگے اس جواب کیا دیتے ہیں؟ قالوا، وہ کہتے ہیں، انما، بے شک، نحنو، ہم، مصلحون، اصلاح کرنے والے ہیں، ہم تو صلح صفائی کرتے ہیں، لوگوں کو جوڑ رہے ہیں،
कि कट्टरपंथी मत बनो, सबके साथ बराबर रहो, फरमाया इसी का नाम फसाद है। अला सुनो इन्नहुम, अला बहुत जगह ये लफ्ज आएगा, इसके माना आगाह हो जाओ, सुन लो, इन्नहुम बेशक ये लोग, इन्न जहां भी आए इसके माना एक ही है बेशक, हम यही लोग अलमुफसिदून फसाद करने वाले हैं, वला किल्ला या शोरून लेकिन समझते नहीं है, वो समझ रहे हैं कि हम सुलह का काम कर रहे हैं, हम लोगों को जोड़ रहे हैं, लेकिन हकीकत में यही फसाद फैलाने वाले हैं। वैदा कीला, और जब कहा जाता है, ईदा जब कीला कहा जाता है लहुम ऐसे लोगों से, आमिनू ईमान लाओ सही तौर पर, कमा जैसा कि आमन अन्नास, आमना ईमान लाए अन्नासु लोग, लेकिन लोगों से मुराद मैं और आप नहीं है, हमको तो हमारा ही नहीं पता है, जिस तरह सहाबा ईमान लाए, कालू तो वो कहते अनुमिनु क्या हम ईमान लाए, कमा जैसा कि आमना ईमान लाए असुफहा बेवकूफ लोग। मालूम हुआ इन लोगों की ये भी पहचान है कि ये सच्चे और मुखलिस ईमान वालों को बेवकूफ समझते हैं और सबसे बढ़कर सहाबा को बेवकूफ समझते हैं। अला सुनो ये नहीं सहाबा नहीं बेवकूफ, मुखलिस मोमिन बेवकूफ नहीं, इन्नहुम बेशक यही लोग, हम यही तो अस्सुफहा बेवकूफ हैं, बार बार ताकीद है पक्के यही बेवकूफ हैं। तो दूसरों को क्यों बेवकूफ कहते हैं, फरमाया बेवकूफ की पहचान यही होती है कि वो दूसरों को बेवकूफ कहता है, वला किल्ला यालमून लेकिन ये जानते नहीं है, दूसरों को बेवकूफ कह रहे हैं, खुद बेवकूफ हैं। वइजा लकुल लजीन आमनु, वइजा और जब लकू ये मिलते हैं, अल्लजीन उन लोगों से जो आमनु ईमान लाए, कालू तो कहते हैं आमन्ना हम ईमान ले आए, वइजा खलऊ और जब ये अकेले होते हैं तनहा होते हैं, इला शयातीनहिम अपने शैतानों के पास, शैतानों से मुराद इस तरह के लोगों की हमेशा दो तबके होंगे, एक वो तबका होगा जो इस तरह के लोगों को तैयार करेगा और दूसरे वो बेवकूफ होंगे जो उनके कहने पर तैयार हो जाएंगे। मदीना मुनव्वरा में असल मुनाफ़क़त की जड़ यहूदी थे और ये जो अपने आप को मुसलमान कहते थे ये उनके शागिर्द थे, तो उन बड़ों को कुरान ने शैतान कहा। इससे मालूम हुआ कि जब किसी के काम शैतानों जैसे हों तो वो भी शैतान है। वइज़ा खलौ और जब वो अकेले होते हैं, इला शयातीनहिम अपने शैतानों के पास, पालू तो वो कहते हैं इन्ना माकुम बेशक हम तुम्हारे साथ हैं, यहूदियों से मिलते हैं उनको कहते हैं तुम्हारे साथ हैं, तो उधर कलिमा क्यों पढ़ रहे थे, इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन बेशक हम मुस्तहज़िऊन मजाक उड़ा रहे थे, ऐसे मजाक कर रहे थे हम थोड़ा कलमा पढ़, अल्लाहु यस्तहज़िऊ बिहिम अल्लाह ताला यस्तहज़िऊ मजाक उड़ाता है, बिहिम उनकी उनसे मजाक करता है अल्लाह, अल्लाह ताला की शान मजाक उड़ाना नहीं है, लेकिन यहां बात समझ लें तो आगे जगह जगह भी समझ में आ जाएगी। ये अरबी का एक अंदाज है कि जब कोई जुर्म करता है तो उसको सजा दी जाती है, तो उस सजा को उन्हीं लफ्जों में बयान कर दिया जाता है जो जिन लफ्जों में जुर्म को बयान किया जाता है। हम उर्दू में भी कहते हैं ऐसे को तैसा, यानी जो हमारे साथ जुल्म करेगा हम उस पर जुल्म करेंगे, हालांकि किसी ने थप्पड़ मारा और इसने वापस थप्पड़ मार दिया तो ये थप्पड़ जुल्म तो नहीं है, ये तो उसने जो थप्पड़ मारा तो उसका जवाब है। कुरान पाक भी इसी तरह इसको अरबी में मुशाकला कहते हैं, अल्लाह यस्तहज़िउ बिहिम अल्लाह उनकी मजाक उड़ाता है, यानी उनको उनकी मजाक उड़ाने का उनकी उनको सजा देता है, और सजा कैसे देता है वह तफसीरिया के जरिए से आगे तफसीर, वयमुद्दुहुम और अल्लाह ताला उनको खींचता है, फी तुगयानिहिम उनकी सरकशी में, खींचने का मतलब ढील देता है, ये ढील देना उनकी मजाक उड़ा रहा है, वो समझ रहे हैं कि हमें कोई पूछने वाला ही नहीं, या महून इस हाल में कि वो भटक रहे हैं, इस हाल में कि वो गुमराही में भटकते रहते हैं मगर उनको पता ही नहीं चलता है, उलाइकल्लज़ी ये है वो तबका, अल्लज़ीन जिन्होंने इश्तरौ खरीदा अद्दलालता गुमराही को बिलहुदा हिदायत के बदले में, खरीदने के लिए जरूरी है कि इनके पास हिदायत हो उसको बेचें और गुमराही खरीदें, ये मतलब नहीं, इनको दोनों मौके मिले थे, हिदायत लेते या गुमराही लेते, लेकिन इन्होंने हिदायत को छोड़ा और गुमराही को लिया, इसका मतलब कि इन्होंने गुमराही को खरीदा। कलिमा पढ़ा, हुजूर के पीछे नमाजें पढ़ी, आपके अखलाक को देखा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनकिर लोग सिर्फ तब तक थे जब तक आपकी हकीकत उनके सामने नहीं आई थी। देखिए अबू जहल को नहीं समझ में आया
कि आप किस अखलाक किस किरदार के इंसान हैं। दुश्मन रहा उसका बेटा इकरमा रजी अल्लाह ताला अन्हु, जैसे समझ में आया कि अल्लाह के हबीब हैं क्या, अल्लाह अकबर। सहाबा फरमाते हैं कि कुरान पाक को पढ़ते हुए जितना रोने की कैफियत हजरत इकरमा रजी अल्लाह ताला अन्हु की थी, इतनी किसी की नहीं थी। तो वो तो समझे नहीं थे, और मुनाफिक समझते हैं, अंदर आते हैं, इसका मतलब कि हिदायत के पास पहुंच गए थे मगर हिदायत को बेच डाला, गुमराही को ले लिया। क्या अजीब बिजनेस की, फमा रबिहत तिजारतुहुम, फमा रबिहत, तो नहीं फायदा दिया तिजारतुहुम इनकी तिजारत ने। तिजारत कोई चीज नहीं है जो फायदा दे, मतलब इनकी तिजारत से इनको फायदा नहीं हुआ। वमा कानु मुहतदीन, और ये नहीं है हिदायत पाने वाले। मसलुहुम कमसल अल्लज़ी इस्तौक़दा नारा, मसलुहुम उनका हाल कमसल उस आदमी की तरह है, अल्लज़ी जिसने इस्तौक़दा नारा जलाई हो आग। मतलब ये मुनाफिक कैसे हैं, इस तरह अंधेरी रात थी फिर एक रोशनी हुई और रोशनी की वजह से इलाका रोशन हो गया। मसलुहुम उनका हाल कमसल उस आदमी की तरह है। पढ़े लिखे लोग समझते हैं कि जब का और मसल दोनों आ जाएं तो एक इनमें से जायद होता है, लेकिन अरबी मुहावरे में आते हैं दोनों, तो अब उनकी मिसाल की तरह तर्जमा नहीं करेंगे। का मसल उस आदमी की तरह है, अल्लज़ी जिसने इस तौकदा जलाई नारन आग, आग जली रोशनी हुई चिराग जला, फलम्मा अदाअत तो जब रोशन कर दिया उस आग ने, मा हौलहू अपने इर्द गिर्द को, ज़हबल्ला ले गया अल्लाह बिनूरिहिम उनकी रोशनी को, इलाका रोशन हुआ, खुद इनको रोशनी मिली और इन्होंने सही रास्ते को देख लिया। लेकिन हाय बदकिस्मती, जब रोशनी हो गई उसके बाद रोशनी चली गई। ये मुनाफिकों की मिसाल है कि आए दीन समझा मगर फिर वापस, वतारा का हूं और छोड़ दिया अल्लाह ने उनको, फी जुलमातिन अंधेरियों में। देखिए कुरान पाक हर जगह अंधेरी जमा लाता है और नूर को वाहिद लाता है। रोशनी एक है अल्लाह का दीन, उसके सिवा जितनी है वो सब की सब अंधेरियां, फिर अंधेरी में छोड़ दिया। ला युबसिरूना वो देखते नहीं, तो देखते नहीं तो कम से कम कोई दूसरा बताने वाला हो तो उससे सुनकर मान जाए ना, पूछ लें किसी से। सुमन बहरे हैं, जब बहरे हैं तो सुनेंगे किसकी। बुकमन गूंगे हैं, पूछेंगे किससे, तो चलो देख ही लें। वो उम्युन अंधे हैं, देख भी नहीं सकते हैं। और ये कानों के बहरे और कानों के अंधे नहीं और जबान के गूंगे नहीं, बल्कि अकल के अंधे, दिल के अंधे। सुमन बहरे हैं, अब हकीकी बात सुनते नहीं। बुकमन हिदायत की बात पूछते नहीं। उम्युन अंधे हैं, इबरतें देखते हैं मगर सबक हासिल नहीं करते। फहुम ला यरजिउन तो ये वापस नहीं पलटेंगे। कहां पहुंचे हैं, दूर चले गए हैं गुमराही की तरफ, अब वापस नहीं आएंगे। औ कसय्यिबिन मिनस समाई फीहि ज़ुलुमातुन व रअदुन व बर्क, मुनाफिकों की भी दो किस्में थी, और ये जो दूसरा तबका है ये क़यामत तक आने वाले लोगों में ज्यादा रहेगा। वो कौन सा तबका, पहले वाला तबका वो कट्टर लोग थे जो आए ही इसी शरारत के लिए थे कि कलमा पढ़ेंगे मगर धोखा देंगे, और कलमा पढ़ा मगर पहले दिन से कलमा इसलिए पढ़ा ही नहीं, इसीलिए पढ़ा था कि अंदर जाएं फिर धोखा दें कि हम तुम्हारे हैं मगर हकीकत में नहीं है। दूसरा तबका जो मफादात के लिए अपने आप को मुसलमान बनाता है, लेकिन जब मफादात खतरे में होते हैं तो पीछे हट जाता है। मतलब सच बोल करके तिजारत चलती है तो बहुत अच्छा मुसलमान है, लेकिन देखा सच से चली नहीं तो झूठ बोलने लग गया, झूठ बोल करके बिजनेस कर रहा है, झूठ चला रहा है, जहां देखा कि नहीं ज्यादा ही खतरा है तो और पीछे हो गया, और फिर अपनी शक्ल सूरत और अपने जाहिर को बदलता नहीं। तो जब ज्यादा ही नजर आए खतरे के ईमान पर चला नहीं जा रहा तो वापस पलट जाता है, कहता है हम कौन से कट्टरपंथी मुसलमान हैं, हम तो लिबरल किस्म के मुसलमान हैं, बीच के हैं, दोनों तरफ जाते हैं। ये तबका क़यामत तक रहेगा। औ का सय्यिबिन मिनस समा, औ या का इसका हाल उस आदमी की तरफ है तरह है, सय्यिबिन मिनस समा आसमान से बारिश बरसने की तरह, आसमान से बारिश बरसी, फीहि ज़ुलुमातुन उसमें अंधेरियां भी हैं, व रअदुन और उसमें गर्ज भी है, व बर्कुन और उसमें चमक भी है। अब एक काश्तकार को बारिश चाहिए, लेकिन बारिश के साथ साथ में गर्ज चमक और अंधेरी तो आएगी,
वो कहते नहीं अंधेरी भी ना आए, गर्ज भी ना आए, चमक भी ना आए, मगर बारिश मिल जाए। तो इससे बचने के लिए वो क्या करेगा, यजालून असाबियाहुम, डालते हैं वो अपनी उंगलियों को, असाबे उंगलियों को, फी आज़ानिहिम, अपने कानों में। उंगली नहीं डाली जाती, उंगली का पोरवा डाला जाता है, ये मुबालगा है, पूरी पूरी उंगली घुसा देते हैं कान में। मिनस सवाइकी, साइकतुन की जमा है, साइका के माने बिजली जो जमीन पर गिरती है, हम उसको कड़क कहते हैं, गर्ज कहिएगा कड़के से बचने के लिए। फी मिनस सवाइकी, उसकी गर्ज से बचने के लिए, हजर अल मौत, मौत के डर की वजह से। वैसा आदमी कि जो अल्लाह का दीन तो कबूल करे लेकिन मीठा मीठा दीन हो, कि मुसलमान होने की वजह से बिजनेस बड़ी चले, कारोबार बड़ा चले और बहुत मजे आए, मगर नमाजें न पढ़नी पड़े, रोजे न रखने पड़े, जकात न देनी पड़े, झूठ न छोड़ना पड़े, गीबत और चुगली और चोरी न छोड़नी पड़े, ये उनके लिए सवाइक हैं, गर्ज हैं ये। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, तो क्या कानों में उंगलियां डालने से आदमी बिजलियों की गर्ज से बच सकता है? नहीं बच सकता है, क्या बेवकूफी कर रहा है। इसी तरीके से अगर कोई बचना चाहे अल्लाह के अजाब से, इस तरह नहीं बच सकता है, जाहिरी तौर पर अपने आप को मुसलमान बनाए और हकीकत में न बने, फरमाया नहीं बचेगा। वल्लाहु मुहीतुन, अल्लाह घेरने वाला है, बिल काफिरीन, काफिरों को सब घेरे में। यकादुल बर्कु यख्तफु अबसारहुम, यकादुल बर्कु, ऐसे लोग जिनको अहकाम मुश्किल लगते हैं तो उनका क्या हाल होता है, यकादुल बर्कु, करीब है, यकादु करीब है, अल बर्कु के चमक, यख्तफु उचक ले, अबसारहुम उनकी निगाहों को, चमक से डरते हैं, भागते हैं इससे। कुल्लमा अज़ा लहुम मशौ फी, कुल्लमा जब जब भी अज़ा रोशनी होती है, लहुम उनके लिए, मशऊ चलते हैं वो, फी ही उसमें, जब जब भी रोशनी होती है आगे बढ़ते हैं, मतलब जहां कामयाबियां नजर आती हैं। मदीना के मुनाफिकों को गनीमत नजर आती थी, ईमान कबूल करके कोई ओहदे शोहदे अच्छे अच्छे मिल जाते थे, मशऊ फी, तो चलते हैं उसमें, रोशनी में आगे बढ़ते हैं। वइज़ा अज़लमा, और जब अंधेरी होती है, अलैहिम उनके सामने, कामू तो खड़े हो जाते। देखिए गज़वाए बद्र से लेकर गज़वाए उहद तक तमाम मुनाफिकीन साथ रहे, चूंकि रोशनी रोशनी थी, लेकिन जब गज़वाए उहद में कुर्बानी का नंबर आया, कामू खड़े हो गए 300 लोग, काफिरों को दिखाकर ऐन मैदान के वहां पहुंच गए, जहां से एक दूसरे को देख रहे थे, एक दूसरे तक तीर पहुंच रहा था, वहां से वापस पलटे। वलौ शा अल्लाहु लज़हबा बिसमईहिम वअबसारिहिम, फरमाया ये अपने आप को चालाक समझते हैं, होशियार समझते हैं, वलव, और अगर अशाह चाहे, अल्लाहू अल्लाह ताला, देखिए शाह हर जगह इसके माने चाहना होता है, इंशा अल्लाह हम कहते हैं, उसका मतलब होता है अगर अल्लाह चाहे, वलव शाह, और अगर, और लव के माना तीन माना आएंगे, अक्सर इसका माना होगा अगर, और एक माना इसका आएगा काश, और एक माना इसका आएगा करना, आना जाना, ये तीन माना होते हैं। आने जाने के माना में तो चंद मकाम पर है कुरान पाक में, शायद दो जगह आएगा इस बारे में, और वरना अक्सर इसका माना होगा अगर, वलव, और अगर शाह चाहे, अल्लाह अल्लाह ताला चाहता, ला ज़हबा, तो ले जाता, भी समईहिम, इनके सुनने को, सुनने की ताकत को यानी कानों को, वअबसारिहिम, और इनकी निगाहों को, मतलब अल्लाह ने कान दिए, इन्होंने कानों से फायदा नहीं उठाया, अल्लाह ने आंखें दी, इन्होंने आंखों से फायदा नहीं उठाया, अगर अल्लाह ताला चाहता तो इनको हटा, इनको ले जाता और ये इसी तरह रह जाते। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। अजीब अंदाज है, देखिए कहा था ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं, हिदायत है किसके लिए, उस तबके को मुतायिन किया जिनमें छह सिफते हूं, किन के लिए हिदायत नहीं, इन्नल्लज़ीना कफरु, कट्टर काफिर, और किन के लिए हिदायत नहीं, फरमाया जो अपने आप को जाहिर करें कि हम मानने वाले हैं मगर हकीकत में मानने वाले नहीं, ये बदबख्त काफिर हैं और इनको कभी हिदायत नहीं मिलती है। अब यहां से सारे इंसानों को मुखातिब करके आम दावत दी गई, या अय्युहन नास, ऐ सारी दुनिया के लोगों, मुनाफिक हैं तुम भी सुनो, काफिर हैं तुम भी सुनो, और मोमिन हो तुम भी सुनो, उबुदू रब्बकुम, इबादत करो अपने रब की, इबादत करो अपने रब की, अपने रब की, ये कितना प्यारा लफ्ज है। जब तमाम कौमों को मुखातब किया जाए उस मौके पर अगर कहा जाता अल्लाह की इबादत करो, तो जिनको अल्लाह का तारुफ नहीं वो कहते हम तो नहीं अल्लाह को मानते,
हम तो अपने जिनको मानते हैं उनकी इबादत करेंगे। फरमाया तुम जिनको भी रब कहते हो, रब के माना मालिक, जिनको अपना मालिक समझते हो उनकी इबादत करो, मगर पहले ये सोचो कि तुम्हारा रब है कौन। अल्लज़ी खलक़कुम, जिसने तुमको पैदा किया। वल्लज़ीन, और उन लोगों को, मिन क़ब्लिकुम, जो तुमसे पहले थे। यानी कोई कहे कि हम तो अपने माँ बाप से पैदा हुए, कहा तुम्हारे बाप दादा को किसने पैदा किया, नकड़ दादा चकड़ दादा को किसने पैदा किया। और नौज़ बिल्ला, अगर तुम किसी बुजुर्ग हस्ती को समझते हो उनकी बरकत से हम पैदा हुए या उन्होंने हमको पैदा किया, तो उसको किसने पैदा किया। वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, और उन लोगों को जो तुमसे पहले थे उनको भी उसने पैदा किया। उस रब की इबादत करो, फायदा इबादत में उसका नहीं तुम्हारा है। क्या फायदा? लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम बच जाओ। किससे बचो? जहन्नम से बच जाओ, अल्लाह के अजाब से बच जाओ, और दुनिया में बुरे अखलाक से बच जाओ। जब उस मालिक की इबादत करोगे तुम्हारे अखलाक दुरुस्त हो जाएंगे। तत्तकून, तुम परहेजगार बन जाओ। कौन है मालिक, कौन है रब? और तारुफ, अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ध, वो जिसने बनाया। लकुम जअला, बनाया। देखिए इसके माना कभी पैदा करना होगा, कभी बनाना होगा। ये ऐसा लफ्ज है अरबी का कि मौके के लिहाज से इसका माना थोड़ा इधर उधर हो सकता है, लेकिन उमूमी माना इसका बनाना। अल्लज़ी, जिसने, जअला, बनाया। लकुम, तुम्हारे लिए। अल अर्दा, जमीन को। अब कोई कहे जमीन की किसी चीज को भी पूजे, अरे जमीन तो खुद उस मालिक ने बनाई, तो ये क्या पूजनी हो सकती है? इसकी इबादत हो सकती है? जमीन को क्या बनाया? फिराशन, तुम्हारे लिए फर्श बनाया। वस्समा, और उसने आसमान को बिना अन छत बनाया। आसमान से ऊपर का पूरा निजाम, ये पूरे ऊपर का निजाम और सात आसमान, ये सारी कायनात उसने बनाई। ना आकाश में कोई पूजने के लायक है और न जमीन में कोई पूजने के लायक है, कोई इबादत के लायक नहीं, वो तन्हा है जिसने इनको बनाया। वह अनजल मिनस समा इमा, कोई कह सकता था कि जमीन का तो हम पर एहसान है, ये गल्ला उगाती है, का गल्ला जमीन उगाती है। वह अनजल, और वो जिसने उतारा, मिनस समाई, आसमान से। आगे तफसील से आएगा कि आसमान से उतरना बारिश को नहीं बयान करता है कुरान, बल्कि बादलों से, लेकिन चूंकि ऊपर को समा कह देते हैं तो यह मुराद बादल हैं ऊपर से। वह अनजला, और उतारा उसने, मिनस समाई, ऊपर से, मा अन, पानी, उसने पानी बरसाया। फअखराजा, तो निकाला उसने बिही, इस पानी के जरिए से, मिनस समराती, फलों में से हर किस्म के फल। उलमा समझे समारान, मिनस समराती कुल्ली है, यूं है इसमें, हर किस्म के फल उगाए। किस लिए? रिज़्क़ लकुम, तुम्हें रोजी देने के लिए। फला तजालू, तो जब तुम्हें मालूम हो गया कि न कोई ऊपर है अल्लाह के सिवा, न जमीन में है कोई अल्लाह के सिवा, सबको पैदा उसने किया, जब खालिक वो है, मालिक वो है, राजिक वो है, तो किसी की पूजा उसके सिवा हो सकती है? फला तजालू, तो मत बनाओ तुम लिल्लाही, अल्लाह के लिए, अंदादन, शरीक। नित की जमा है, जिसके माना शरीक, जिसको अल्लाह के मुकाबले में पुकारा जाए। मसलन अल्लाह को पुकारा जाता है मुसीबतों में, परेशानियों में, अगर किसी और को पुकारें तो इसका मतलब वो निद है। वान तुम तालमून, और तुम तो जानते हो, समझ रहे हो तुम इस बात को। हर बंदा समझता है कि मालिक अकेला है, मगर उसके साथ दूसरों को पुकारता है। ये कुरान पाक का पैगाम है, और कुरान का पैगाम का मतलब हमारे मालिक का पैगाम है। कोई कहे मैं कैसे मानूं कि यह हमारे मालिक ही का पैगाम है और उसी का भेजा हुआ कलाम है? फौरन उसका जवाब, ये अल्लाह का कुरान है, और आज भी कुरान कह रहा है। अगर कोई कहे मैं कैसे मानूं अल्लाह का कुरान है, सवाल यह है फिर किसका है? कहेगा इंसान का बनाया हुआ, हजरत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बनाया। बहुत सारे लोग बहुत अच्छे अंदाज से बात करते हैं, लेकिन कहते हैं कि हाँ कुरान का भी तो कोई राइटर होगा, कोई आथर होगा, कोई लेखक होगा, उसने ये किताब तैयार की होगी। कोई इंसान इसको तैयार कर सकता ही नहीं है। आगे बताया गया अल्लाह का कलाम, और क्या उसका सबूत है? सबूत ये है कि इस किताब को कोई बना सकता ही नहीं, मुमकिन ही नहीं ऐसी किताब बनाना। वइन्कुम तुम, और अगर तुम हो, फी रैबिन, शक में, किसके बारे में शक में हो? जो हम मिम्मा, जो हमने नाजिल किया। वइन्कुम तुम फी रैबिन, और अगर तुम शक में हो उस किताब की तरफ से जो हमने नाजिल की अपने बंदे हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, अगर तुम शक में हो इस किताब की तरफ से, तो तुम इसके जैसी कोई, फातू बिसूरतिम मिन मिस्ली,
तो ले आओ तुम इसके जैसी कोई दूसरी सूरत बना करके, लाओ कोई सूरत बनाकर। और ये 1450 साल पहले चैलेंज किया गया, मगर आज तक इसका कोई जवाब देने के लिए खड़ा ही नहीं हुआ। खड़ा ना होने का मतलब कि कोई इसके जैसी किताब बना सकता ही नहीं। वह इन और अगर, इन इसके माना अक्सर अगर ही आएंगे, एक दो मकाम के ऊपर इसके दूसरे माना होंगे, वो वहां बताऊंगा मैं। वह इन और अगर, कुन तुम, कुन काना, कुन यकूनु, कुन जहां भी हो, इसके माना होना, अगर तुम हो, फी रईब शक में, देखिए रईब का लफ्ज वापस आ गया। एक पारा आदमी ध्यान से पढ़ ले तो तकरीबन 40% लफ्ज आगे वही आएंगे, और दो पारे पढ़ ले तो समझो 50%, और अगर सारी सूरह बकरा पढ़ ले तो आगे 70% लफ्ज वही आएंगे। वह इन और अगर, कुन तुम हो, फी रईब शक में, मिम्मा उसकी तरफ से, मा जो, नज़लना हमने उतारा, अला अब्दीना अपने बंदे पर, और बंदे से मुराद हजरत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फातु भी सूरतिन, तो लाओ तुम, फातु फा के माना तो, ई तू लाओ, भी सूरतिन कोई सूरत में, मिसली ही इसके जैसी, लाओ इसके जैसी कोई सूरत बनाकर, तुम भी सूरह बकरा बनाकर दिखाओ। कोई नहीं बना सका, 1450 साल बीत गए कि कोई दावा ही नहीं कर सका आज तक कि मैं बना सकता हूं। अभी एक दीवाना उठा था पीछे, उसने कहा जी मैं भी बनाऊंगा। और बेवकूफ को मालूम ही नहीं भी बनाने का क्या मतलब है, जो हकायक कुरान पाक ने बयान किए हैं तुम भी बयान करके दिखाओ, जो फसाहत और बलागत कुरान पाक में है वो तुम भी दिखाओ, और वो फसाहत और बलागत अरबी मुतायन करेगा, उस जबान का माहिर मुतायन करेगा कि है इसमें फसाहत और बलागत, जिसको खाली दो चार लफ्ज याद हो गए वो मुतायन करेगा कि मेरा कलाम फसीह है। कर ही नहीं सका कोई दावा, हालांकि आज भी बहुत सारे लोग हैं जो मुसलमानों से ज्यादा अरबी जानते हैं। वदुओ शुहदा अकुम, वदुओ और बुलाओ तुम शुहदा अकुम अपने गवाहों को। देखिए शाहिद की जमा या शहीद की जमा शुहदा है, शुहदा के माना गवाह, लेकिन यहां गवाहों से मुराद जो तुम्हारा ताउन कर सकें, जो तुम्हारी मदद कर सकें, बुलाओ उनको भी। और आगे आ रहा है कि इंसानों और जिनों और पूरी कायनात को बुलाओ, मिन दूनिल्लाह अल्लाह के सिवा, इन कुन तुम सादिकीन अगर तुम सच्चे हो, फइन लम तफालू, फइन तो अगर, फा के माना तो रख लीजिए तो, इन अगर, लम तफालू तुम ना ऐसा कर सको, अगर ऐसा नहीं कर सकोगे, मेरे कुरान को मानते नहीं और इसके जैसा बना भी नहीं सकते हैं, वलन तफालू और तुम हरगिज नहीं कर सकोगे, फत्तकुल्लाह फत्तकू, ये वलन तफालू बशारत दी, पेशन गोई, तुम कभी नहीं कर सकोगे, क्यामत तक इसके जैसी कोई सूरत नहीं बना सकते, फत्तकू तो डरो तुम, अन्नार उस आग से, अल्लाती जिसका, वकूदुहा ईंधन, अन्नासु इंसान है, वल हिजारतु पत्थर है, उसमें अलग से कोई चीज नहीं जलेगी कि जिससे इंसान जल जाए, बल्कि इंसान खुद आग बनेगा, वो जलेगा, उइद्दत लिल काफिरीन, वो तैयार की गई है मुनकिरों के लिए, जो इनकार कर दें, जो कहें नहीं मानेंगे हम अपने मालिक को, उनके लिए तैयार की गई, और अगर मान गए, वह बशिर, और ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशिर, खुशखबरी दीजिए, अल्लज़ीन उन लोगों को, आमनू जो ईमान लाए, वामिलू और जिन्होंने अमल किए, काम किए, अस्सालिहाती अच्छे, अन्न लहुम जन्नतिन के उनके लिए ऐसे बागात हैं, तजरी मिन तहतिहल अनहार जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, कुल्लमा रुज़िकु मिन्हा जब जब भी उनको रोजी दी जाएगी, मिन्हा उसमें से, मिन समरतिन किसी फल की रोजी दी जाएगी, रिज़कन रोजी दी जाएगी, खाने के लिए फल दिए जाएंगे, पालू तो वो कहेंगे हाज़ल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्लु ये तो वही फल लग रहा है, रुज़िक़ना जो हमको दिया गया था, मिन क़ब्लु इससे पहले, इससे पहले का मतलब यही, ये भी हो सकता है कि जन्नत का सेब मिलेगा तो आदमी कहेगा तो मैंने कश्मीर में भी खाया था, जन्नत का आम मिलेगा तो कोई कहे कि ये तो मैंने यहां भी खाया था, ये तो मैंने मालदा में भी खाया, कहा नहीं नहीं दुनिया में जो खाया था वो और ये दोनों बराबर नहीं, शक्ल दोनों की ऐसी है लेकिन दोनों बराबर नहीं, वो तू भी ही मुतशाबिहा और उनको दिए जाएंगे मुतशाबिहन मिलते जुलते, जो दुनिया में एक झलक दिखाई नियामतों की इन्हीं के जैसे वहां मिलेंगे मगर ये नहीं होंगे, या ये है कि एक फल दिया जाएगा उसके बाद दूसरा
तो वो कहेंगे ये तो अभी मिला था जन्नत में। फरमाया खाकर तो देखो, लेकिन एक एक फल के 70,000 जायके, देखने में एक जैसा लेकिन हकीकत में कुछ और। वलहुम फीहा अजवाजुन मुतहरा, और उनके लिए फीहा उन जन्नतों में उन बागों के अंदर अजवाजुन जोड़े हैं, बीवियां हैं, मुतहरतुन पाकीजा, अखलाक पाकीजा, जाहिरी तौर पर पाकीजा। वहुम फीहा खालिदून, और वो हमेशा उसमें रहेंगे। ये एक मजमून मुकम्मल हुआ। शुरू में तारुफ कराया इस किताब से फायदा किसको होगा, फिर फरमाया किसको नहीं होगा, उसके बाद तफसील के साथ सारी दुनिया को सामने रख करके दावत दी गई, ये सच्ची दावत है, इसको मान लो, इसको कबूल कर लो, और जो नहीं मानेगा उसको क्या सजा मिलेगी, जो मान जाएगा उसको क्या इनाम मिलेगा। 25 आयतों में एक तरह से ये मजमून पूरा हुआ। सदक अल्लाह मौलाना अल अजीम। थोड़े से वक्फे के बाद फिर इंशाल्लाह शुरू करेंगे।